सर्दियों की शाम हो ये हरे प्याज के पकौड़े और एक कड़क अदरक वाली चाय, वाह क्या सर्दियां हैं। इस वक्त मार्केट में है बहुत ही अच्छी हरी प्याज यानी स्प्रिंग अनियंस। उन्हें आपको पतला पतला चॉप कर लेना है। यहाँ मैं पोटैटोज भी चॉप कर ले रही हूँ, ये टोटली ऑप्शनल है, मुझे पसंद है इसलिए डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। फिर ऐड करें बेसन, चावल का आटा, जिंजर गार्लिक चिलीज जो हमने कूट के रखी थी, फॉलोड बाय सम बेसिक मसाले जो मैंने स्क्रीन पे मेंशन कर दिए हैं। सॉल्ट योर टेस्ट, थोड़ा सा पानी डाल के उसका मिक्स रेडी कर लीजिए। अब बस पकौड़ों को गोल्डन फ्राई कीजिए और गर्मा गर्म चाय के साथ एंजॉय कीजिएगा।